ये हमारे ऑफिस के बेसमेंट का मंजर है। हवा का प्रेशर चेक करें जी, दरवाज़ा ऑटोमेटिक खुला हुआ है। इतनी तेज़ हवा है बाहर, ठंडी भी है, ठंडी भी है। अभी हम जा रहे हैं बाइक की तरफ। फोन ज़रा होल्ड करते हैं। आवाज़ आ रही होगी बारिश की आपको। अस्तगफुरुल्लाह, स्ट्रेचर हमारे सारे उड़ गए हैं। ऐसी आइसक्रीम ही खा के हटे। तू आ जा, तेरी कमी थी। शदीद बारिश है।